चलो भाई। हट साला, तुमको बोले थे बाइक लेकर आओ तो तुम खास्ते कूदते आ रहे हो। आज रोज डे आप गर्लफ्रेंड के पास कैसे जाएंगे? अबे तू टेंशन मत ले, मेरे पास जाने का जुगाड़ है। कौन सा जुगाड़ है बे? ये वाला जुगाड़ है। साले तू बैठो ऊपर। कुछ तो गड़बड़ है दया। हैप्पी रोज डे बेबी। थैंक यू बेबी। चुप रहो, भैया अंदर हैं। और अभी तो रुको। अबे साले